दोस्तों, ये कोई साधारण खेल नहीं है। इस खेल में जो भी बंदा सारी बोतलों को गिरा देगा वह जीत जाएगा। इस गेम को खेलने के लिए एक लड़की आती है और कहती है कि इस खेल को तो मैं ही जीतूंगी, और वह लड़की कुछ ही बोतल गिरा पाती है। फिर दूसरी लड़की झाड़ू लेकर आती है, लेकिन वह भी सारी बोतल नहीं गिरा पाती। ये देखकर एक लड़का कहता है कि माँ कसम, सारी बोतल मैं ही गिराऊंगा, और परात से बोतलों को गिराता है, लेकिन कुछ बोतल गिरने से रह जाती है। आगे वीडियो देखने से पहले रुक जा बेटे, मुझे देखकर इग्नोर मत कर। मुझे पता है तेरे पेपर आने वाले हैं। इस बार मैं तुझे पेपर में पास कर दूंगी, लेकिन तुझे मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 4 दोस्तों के पास वीडियो शेयर करना होगा और कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। फिर एक और लड़की आती है, वह अपना दिमाग लगाकर जीत जाती है।